नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। आज अपन जानेंगे कि आयुर्वेद क्या है और शरीर में ऐसे कौन से 3 दोष होते हैं जिनके बिगड़ने पर शरीर स्वस्थ नहीं रहता। तो सबसे पहले आयुर्वेद की परिभाषा क्या है, आयुर्वेद कहते किसे हैं। तो आइए, आयु का हित और अहित, रोगों के कारण और चिकित्सा, यह विषय जिसमें निर्णित हो उसी शास्त्र को विद्वान लोग आयुर्वेद कहते हैं, अथवा जिस ग्रंथ द्वारा आयु का हिताहित और रोगों के निदान तथा चिकित्सा का ज्ञान हो उसको आयुर्वेद समझना चाहिए। अब जानते हैं कि हमारे शरीर में ऐसे कौन से 3 दोष हैं जिनके बिगड़ने पर सारा शरीर स्वस्थ नहीं रह पाता है। तो वात, पित्त और कफ, ये 3 दोष है। तो सबसे पहले वात दोष के लक्षण क्या है। कभी भूख प्यास कम और कभी ज़्यादा लगना, नींद कम आना, सर्दी जुकाम होने पर सारा शरीर जकड़ना और दर्द करना, प्राय कब्ज रहना, चमड़ा और बाल रुके होना, आफरा, ज़्यादा जमाइयाँ आना और मुंह सूखना, कभी कभी मुंह का स्वाद फीका मालूम हो और सर्दी बुरी लगती हो, तो यह वात प्रकृति के लक्षण है। अब वात से होने वाले रोगों का विवरण। जब वात अपने शरीर में बिगड़ता है तो 80 रोग उत्पन्न होते हैं शरीर में। तो सबसे पहले जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द, मांसपेशियों में दर्द, संधियों में विकार, नसें ब्लॉकेज होना इत्यादि अनेक बीमारियां ऐसी है जो वात के बिगड़ने पर हमारे शरीर को स्वस्थ नहीं करती। अब जानते हैं पित्त प्रकृति के क्या लक्षण हैं। भूख प्यास खूब लगना, गर्मी बुरी लगना, पसीना अधिक आना और पसीने से बदबू आना, नाखून, कान और हथेली विशेष रूप से लाल होना, शक्ति साधारण होना, कभी कभी मुंह का स्वाद कड़वा होना, शौच तनिक पतला और पीला होना, शीघ्र क्रोधित और शीघ्र प्रसन्न हो जाना, ये पित्त प्रकृति वाले के लक्षण हैं। अब जब शरीर में पित्त बिगड़ता है तो 40 रोग उत्पन्न होते हैं दोस्तों अपने शरीर में। तो आइए जानते हैं 40 रोगों में से कुछ खास रोगों के नाम, जैसे गैस, एसिडिटी, जलन, खट्टी खट्टी डकारें आना, उल्टी होना, भोजन का नहीं पचना, अल्सर की बीमारी होना, बार बार हिचकियाँ आना, लीवर खराब होना, किडनी खराब होना और पीलिया का रोग और पेट में अनेक घाव हो जाते हैं इत्यादि। ये पित्त बिगड़ने पर 40 रोग उत्पन्न होते हैं अपने शरीर में। अब जानते हैं तीसरा दोष क्या है, कफ प्रकृति, यानी कफ प्रकृति के लक्षण क्या बताए गए हैं। भूख प्यास कम लगना, सर्दी बुरी लगना, सर्दी जुकाम शीघ्र होना, मुंह या नाक से कफ अधिक आना, कभी कभी मुंह का स्वाद मीठा होना, आलसी और सुस्त होना, नींद अधिक आना, आंखें सफ़ेद होना और शरीर चिकना होना, ये कफ प्रकृति के लक्षण बताए गए हैं। अब जानते हैं कि कफ से होने वाले रोग। जब अपने शरीर में कफ बिगड़ता है तो 28 रोग उत्पन्न होते हैं दोस्तों। तो 28 रोगों में से कुछ जो मेन रोग हैं उनके बारे में अपन जानकारी प्राप्त करते हैं। मोटापा होना, थायराइड, वजन बढ़ना, सर्दी जुखाम, काशी, बलगम, कान से सुनाई न देना, नाक से पानी बहना, आंखें लाल हो जाना, कील मुहासे, धब्बे होना इत्यादि अनेक प्रकार के रोग हो जाते हैं जब अपने शरीर में कफ का असंतुलन होने पर। इस प्रकार से दोस्तों ये 3 दोष है अपने शरीर में। जब इन 3 दोषों का संतुलन नहीं रहता है
तब शरीर अपना स्वस्थ नहीं रह पाता है। इसलिए इन तीनों दोषों का संतुलन होना बहुत ही ज़रूरी है। आप हमें वीडियो कैसा लगा दोस्तों, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए, और किसी भी प्रकार की बीमारी हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए, ताकि हम उस बीमारी का उपाय लेकर के आपके सामने उपस्थित हो और आपको लाभ हो। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना ना भूलें। जय सिया राम।